तो हेलो दोस्तों, स्वागत है एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों, काफ़ी दिनों से हमारे इस चैनल पर आपको वीडियो देखने को नहीं मिल रही थी। दोस्तों, जिसका कारण था कि मेरे एग्ज़ाम चल रहे थे, लेकिन दोस्तों अभी सारे एग्ज़ाम खत्म हो चुके हैं और दोस्तों आपको आज के बाद इस चैनल पर रेगुलर वीडियो देखने को मिलेगी। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप सभी लोगों को बधाई देना चाहता हूँ कि हमारे इस चैनल पर 500 प्लस सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं और दोस्तों ये सब आपके प्यार एंड सपोर्ट की वजह से हुआ है। दोस्तों आप सभी ऐसी प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखिए और दोस्तों चलते हैं अपने वीडियो के टॉपिक पर। दोस्तों आज का टॉपिक है कि दोस्तों अगर आपके पास रियलमी की कोई भी डिवाइस है यानी मोबाइल है और उसमें आपको आवाज़ की प्रॉब्लम आती है, दोस्तों आपको उसे कैसे फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों बिना देर की वीडियो को शुरू करते हैं और लेकर चलते हैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों अगर आपके पास रियलमी की डिवाइस है और दोस्तों उसमें आपको साउंड की प्रॉब्लम देखने को मिलती है, दोस्तों इससे आप कैसे फिक्स कर सकते हो। तो सिंपल से यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर अगर आपका ब्लूटूथ ऑन है तो इसको ऑफ कर देना है और यहाँ पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का एक बटन मिल जाएगा। अगर वो यहाँ पर ऑन होगा तो उसे आपको ऑफ कर देना है। अगर ये दोनों सेटिंग आप कर लेते हो तो यहाँ से आपको ये प्रॉब्लम मतलब फिक्स हो सकती है। अगर दोस्तों ये प्रॉब्लम आपकी फिर भी फिक्स नहीं होती है तो आपको क्या करना है, तो इसके लिए मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ। दोस्तों नेक्स्ट स्टेप के लिए यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये कुछ मीडिया मतलब वॉल्यूम देखने को मिल जाएंगे, जैसे मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम, नोटिफिकेशन, अलार्म। तो इनको आप सभी को मतलब फुल कर देना है। जैसे ही आप फुल कर देते हो तो यहाँ से आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और इसके बाद यहाँ पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसे भी आपको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद ये सारी आपको सेटिंग कर लेनी है, तो इससे आपकी प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो इसके बाद आपको सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अबाउट डिवाइस का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करोगे फिर दोस्तों यहाँ पर आपको एक अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ होगा व्यू अपडेट। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से आप उसे अपडेट कर लीजिए, इससे आपकी प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगी। अगर दोस्तों इससे भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो इसके बाद आपको फिर से सेटिंग में आना है और सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करते हो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रीन कास्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर ये ऑन है तो इसे सिंपली आपको ऑफ कर देना है, इससे आपकी प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। एंड दोस्तों यहाँ पर अगर कोई ब्लूटूथ मतलब आपका ऑन है तो उसे भी आपको ऑफ कर देना है। एंड दोस्तों जैसे आप इतनी सारी सेटिंग कर लेते हो, इसके बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल को रीसेट करना होता है। तो जैसे आप यहाँ पर अपना मोबाइल रीसेट कर लेते हो तो दोस्तों आपकी 100% प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो सकती है। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी टेक से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।